कुछ लोग नींद में खर्राटे क्यों लेते हैं? ऐसा इसलिए क्योंकि जब हम जागते रहते हैं तब हमारे अंदर गले के पास की स्किन सख्त और तनी हुई रहती है, लेकिन सोते समय ये कुछ ढीली पड़ जाती है। मुंह से सांस लेने पर ढीली स्किन वायु के दबाव द्वारा वाइब्रेशन या हम कहें कंपन करने लगती है। स्किन के इसी वाइब्रेशन से एक आवाज़ निकलने लगती है। इसी आवाज़ को हम खर्राटे के रूप में सुनते हैं। यदि हम सोने से पहले अपनी नाक और मुंह भली भांति साफ कर लें तो ये खर्राटे काफ़ी कम हो सकते हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।